जो जिनस एवं लोक यहाँ सेवन कले कौन कौन प्रोब्लेम हेब ताकू नहीं कि आम जाना ड्रग इन्स्पेक्टर अच्छा चंदन गिरी आम सहित सर यहाँ सेवन कले कौन कौन प्रोब्लेम हम टे चलती प्रोसेस चलती खाली आम जाना कफ सिरप साधारणतः खाते तो लोक मैंने ठंडा हेले ये कफ सिरप कहीं आप रेड कर कोडिन फॉस्फेट जोटा अच्छी से निशा हिसाब से यूज हो जोटा कि मेनली मिसयूज हो किसी दिन पूर्व आम देखी सुंदरगढ़ में ये जबत होता परठार आप आक्टिव रेड करेंगे गोटे टीम प्रस्तुत होता तो आज कौ जगह रेड है विशेष भाव आज तो आम ये देखुचे रेड कटक बर्तमान भुवनेश्वर केमती आसूची सर कौटू कौटू आर ओरिजिन बहुत माने बाहर स्टेट रू आसूची हला तो बर्तमान आम तार इन्वेस्टिगेशन चलचु एसटीएफ और ड्रग्स डिपार्टमेंट मिसिक रेड करूँ तार डिटेल्स आम आपको दबू आफ्टर इन्वेस्टिगेशन लास्ट कथा जानबी केते क्षतिकारक एटे हाई क्वांटिटी रे इट इज हाजार्डस टू हेल्थ जदि आपण याकू पूरा बोतल पी जाउछंती तबे आपण को निशा हबो किंतु ए निशा आपणक देह पाई केते क्षतिकारक ताहा आपण केबे चिंता भी करि नथिबे बस्ता बस्ता एही बोली भाबे कोडिन फॉस्फेट कफ सिरप जबत करा जाउची कारण ये कौनसी औषध किंबा मेडिसिन स्टोर रे बिक्री हवा पाई आसी नथिला ये सीधा सड़क भाबे चोरा निशा कारबार पाई चालान हेतिला जहा कि बिहार पाटना अंचल रु एही भली भाबे कोरियर पैकिंग करा जाई बस्ता बस्ता वर्ष वर्ष धरी आसुतिला तेबे यार संधान पाइबा परे क्राइम ब्रांच रो एसटीएफ एवं ड्रग कंट्रोलर पक्षरु सीधा सड़क भाबे ट्विन सीट रे चढ़ाऊ करा जायछि कटकर गोटे गोडाउन उपरे चढ़ाऊ करा परे पाखापाखि जदि देखा 13,440 पीस अर्थात 13,440 बोतल जबत करा जाइथिबा बेले एबे भुवनेश्वर रे मंचेश्वर अंचल एक गोडाउन उपरे चढ़ाऊ करा जाइछि सीधा सड़क देखुथिबे जे ये बस्ता माध्यम रे जेतेबेले आसुची सेतेबेले कहा पाखक आसुची किभली भाबे चालान करा जाउची तार ओरिजिन पॉइंट कौन एवं जितेबले यहाँ निशा भावे सेवन करा जाउची तेबे को भावे ये जो रही चालान करा जाउची एवं ता सहित सबुठु बड़ कथा हेउची जे ये सस्ता निशा को खाई लोक माने स्वास्थ्य क्षति करुछंती जहाकु नहीं ड्रग कंट्रोलर एवं एसटीएफ पक्षरु मिलित भावे चढ़ाऊ करा जाइची चढ़ाऊ रे विपुल परिमाणर कारण राज्य रे प्रथम थर पाई ये गोटे सबुठु बड़ रेड करा जाउची जो रेड रे सामना को आसीची गदा गदा बस्ता बस्ता पेटी पेटी रो ये कोडिन फॉस्फेट कफ सिरप जहा कि निशा पाई व्यवहार करा जाउची जोथि पाई ये सीधा सड़क भावे जदि देखिबा जे मुख्यमंत्री ये ऑपरेशन मुक्ति पाई जेतेबेले निर्देश आसीतला ता परवर्ती समय रे ये चढ़ाऊ करा जाउची कारण मुख्यमंत्री निर्देश थिला जे ये जो भली भावे निशा कारबार होउची ताकू रोकिबा पाई पुणी थरे देखेबी जे ये जो बस्ता बस्ता कोडिन फॉस्फेट कफ सिरप आसुची आपणक मन को हे तो प्रश्न आसुथिबो जे ठंडा हेले कफ सिरप रो प्रेस्क्राइब करा जाए किंबा आपण माने कफ सिरप खांती तबे सेही कफ सिरप को काहे कि एबे रेड करी धरा जाउची एथि पाई धरा जाउची ये सबू कफ सिरप कनसाइनमेंट केबे हेले फार्मास्यूटिकल डिपार्टमेंट अर्थात फार्मास्यूटिकल कनसाइनमेंट रे आसी नाही किमा कोनोसी मेडिसिन दुकान को जाऊ नाही ये सीधा सड़क भावे निशा पाई चोरा चालान करा जाउथला जहार संधान एसटीएफ एवं ड्रग कंट्रोलर पाइबा परे चढ़ाऊ करी ये सबू किछि को जबत करिसंती तबे यार भितरे सामना को आसीची राज्य रे किभली भावे चलीथिला ए सबू चोरा निशा कारबार जहाकू नहीं एबे जोरदार चढ़ाऊ करिबा परे सामना को आसीची भयंकर तथ्य एवं आपणकर मुंड बुले देला बळी सबू किछि कारण कफ सिरप को किभली भावे निशा पाई व्यवहार करा जाउतला आपण स्वास्थ्य क्षतिकारक हेउतला ये संबंध रे एबे ड्रग कंट्रोलर ठार आरंभ करी एसटीएफ पक्षरु ए चढ़ाऊ करा जिबा परे एबे अंतत पक्षे ये चोरा चालानकारी माने हुशियार हेबे एवं सजाग मध्य हेबे तेबे सेमानक उपरे कड़ा शास्ति एवं आईन प्रावधान अनुसार दंड विधान करबा पाई मध्य
रही व्यवस्था जहां नहीं चढ़ाऊ जारी रही ये राति अधरे यही भाव चढ़ाऊ करने सहित ट्विन सिट्रे विपुल परिमाण ये बेआईन कफ सिरप जबत करा भुवनेश्वर कैमरा पर्सन विश्वजीत चंदन पाइक राय।